गहरे जंगल में एक बड़ा सा डायनासोर अकेला रहता था। सब जानवर उससे डर कर दूर भागते थे। एक दिन एक छोटा सा तोता उसके कंधे पर बैठ गया और बोला, मैं डरता नहीं। डायनासोर पहली बार मुस्कुराया। दोनों हर सुबह साथ निकलते। तोता आसमान से ढूंढ ढूंढ कर फल बताता और डायनासोर अपने बड़े शरीर से पेड़ झुकाकर तोता को खिलाता। जंगल के जानवरों ने देखा कि बड़ा होना डर का कारण नहीं, दोस्ती का सहारा हो सकता है। तब से डायनासोर और तोता जंगल के सबसे प्यारे दोस्त बन गए।